हेलो बच्चों, वेलकम टू द चिल्ड्रन क्लासेस खान में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम आप लोगों को जो चीज़ें सिखाने जा रहे हैं वो है बच्चों साउंड ऑफ ए, यानी कि कैट, बैट, रैट, मैट। तो आप लोगों को जैसे कि पता ही है, तो चलिए सबसे पहले शुरू करते हैं। सी ए टी कैट, बी ए टी बैट, आर ए टी रैट। अब आएगा बच्चों एम ए एन मैन, पी ए टी पैट, एन ए टी नैट, सी ए। एक बच्चों एक चीज़ हम आपको बताना चाहते हैं कि एक ए ऐसे भी बनता है और एक ए जो ये हम बना रहे हैं इस तरीके से भी बनता है। तो आप चाहें तो आप कोई सा भी ए बना सकते हैं। एन कैन, पी ए एन पेन, बी ए एन बैन। अब है बच्चों पी ए एन पेन, आर ए एम रैम, एम ए टी मैट, एन ए बी नेब, डी ए बी डैब, सी ए पी कैप, पी ए एन पेन, एस ए टी सेट, एस ए डी सैड, एच ए टी हैट, आर ए टी रेड, बी ए टी बैट, सी ए एन कैन, एफ ए टी फैट, जी ए टी गेट, एच ए एन हैन, जे ए टी जेट, के ए पी कैप। तो बच्चों, अगर आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ हमारी वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। ओके, बाय बच्चों।